फाइनली गाइस हमने इंजन ओपन कर लिया रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 की। तो अभी आपको दिखाएंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। जो इसके अंदर से नॉइस आ रहा था वो इसका था, क्रैंक का। ठीक है, इसमें क्रैंक में डलेंगे पिन बेरिंग और डलेंगे वॉल। तो जो फाइनली मैं आपको दिखाता हूँ, इसका जो है ये वाला पोर्शन ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो हमारे इसमें हाइड्रोलिक भी डलेंगे और टाइमिंग सेटर भी डलेंगे। तो मैं आपको फाइनल करके कंप्लीट करके दिखाता हूँ।